तुर्किया में एक अर्थक्वेक आई थी जिससे बहुत ज्यादा घर टूट गए थे, बहुत ज्यादा आदमी मर चुके थे और ये इतना बेरहम थी, इतना ज्यादा कि हम आपको बता नहीं सकते। इसमें लगभग 10,000 से ज्यादा घर तबाह हो गए थे और 15,000 से ज्यादा आदमी की मौत हो गई थी। ये 7.5 रेक्टर स्केल पे ये अर्थक्वेक आई थी। 6 फरवरी शाम के 4:17 पे ये अर्थक्वेक आई थी। उन लोगों के लिए हम ओम शांति बोलते हैं और आप लोग भी कमेंट में ओम शांति लिखिएगा और हम लोग लिखते हैं।